हेलो गाइस। तो आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं मैकबुक प्रो 16 इंच की। आ, तो कुछ ऐसा बॉक्स हमारे पास डिलीवर हुआ है। तो चलिए इसको ओपन करके देखते हैं। Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was ओके, dealing with नाइस। this life. Like दिखने में तो काफ़ी बढ़िया लग रहा है। पैकेजिंग भी वैसे काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पे स्पेसिफिकेशन दिए हुए हैं, एक बार देख लेते हैं उनको भी। 16 इंच है, 2.8 गीगाहर्ट्ज प्रोसेसर, 6 कोर i7 और इसमें 16 GB रैम है, 512 GB का SSD है और AMD की ग्राफिक्स मेमोरी और इंटेल एचडी ग्राफिक्स। वैसे इसमें टच बार और टच आईडी भी आ जाता है। इसका MRP यहाँ पे तो 2 लाख दिया गया है, पर मुझे ये 1,92,000 का पड़ा है इंक्लूडिंग टैक्सेस। तो चले अभी इसको फाइनली ओपन करते हैं। यहाँ से दिया गया है ओपन करने के लिए, सो लेट्स गो। रिमूव दिस। ओके, 2 kg का वेट है इसका, काफ़ी हेवी भी लग रहा है। इसमें एक आता है टाइप सी केबल, जो कि चार्जर के पर्पज़ के लिए है। दोनों टाइप सी एंड है इसका। एक इंफॉर्मेशन गाइड जो इसके साथ आता है और एक 96 वैट चार्जिंग अडेप्टर। बस इतना ही दिया गया है इसमें। तो चले हम मैकबुक को ही देख लेते हैं। काफ़ी थीन और फाइन क्वालिटी है इसका और स्लिम भी है, काफ़ी अच्छा। इसके ग्राफिक्स कार्ड वगैरह से वजह से इसका थोड़ा वेट बढ़ जाता है, लेकिन फिर भी बहुत स्लिम है। चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। ओके, ग्रेट, लुक्स ग्रेट। और मुझे कलर भी पसंद है वैसे। तो यहाँ पे दो टाइप सी थंडरबोल्ट दिए गए हैं, एक 3.5 mm जैक और इस साइड से भी दो टाइप सी पोर्ट है। आपको USB वगैरह के लिए भी कनेक्टर इसके लिए यूज़ करना पड़ेगा। चलिए इसको ओपन करते हैं फाइनली। used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only ये ऑटो स्टार्ट है वैसे, जस्ट लीड ओपन करने से ये स्टार्ट हो जाता है, कोई बटन वगैरह प्रेस करने की ज़रूरत नहीं है। kryptonite. काफ़ी कॉम्पैक्ट साइज़ में इसको बनाया गया है। कीबोर्ड के साइज़ छोटा करके इसमें दो स्पीकर्स दिए गए हैं दोनों साइड्स, लेफ़्ट और राइट स्टेरियो। और टच पैड की साइज़ काफ़ी अच्छी है। तो इसको पहले सेटअप कर लेते हैं। सो फाइनली हमारा मैकबुक स्टार्ट हो गया है। लेट्स सी। एप्पल का कहना है कि हम इसको वन फिंगर से ओपन कर सकते हैं। सो जस्ट लेट्स टेस्ट इट। या यस, एक्चुअली वी कैन डू। सो ये एक अच्छी बात है वैसे, हमें दोनों एंड पकड़ने की ज़रूरत नहीं है। इसमें एक टच बार दिया गया है जिसमें आप टच कंट्रोल्स असाइन कर सकते हो और काफ़ी सारे शॉर्टकट भी इसमें दिए गए हैं, जैसे कि ब्राइटनेस, साउंड वॉल्यूम और ये सीरी का भी इसमें शॉर्टकट की है। और काफ़ी सारे एप्लीकेशन यूज़ करते टाइम भी इसमें शॉर्टकट ऑटोमेटिकली अलाइन हो जाते हैं, जैसे कि ब्राउज़र्स वगैरह। ये एक टच आईडी दिया गया है जिसमें हम हमारा फिंगर स्कैन कर सकते हैं। लीड भी काफ़ी अच्छी है और इसका डिस्प्ले क्वालिटी भी बहुत बढ़िया है। तो चलिए इसके स्पेसिफिकेशन देख लेते हैं।
macOS Big Sur इसमें देगा है वर्जन 0.3, 2.6 गीगाहर्ट्ज प्रोसेसर, इंटेल i7 के साथ, 16 GB रैम और इंटेल ग्राफिक्स, 16 इंच डिस्प्ले। और ये जो मेरा वेरिएंट है ये 500 GB का है, इसमें 256 पे आता है और ये जस्ट बेसिक सपोर्ट एंड सर्विस। तो चलिए इसके वीडियो और ऑडियो क्वालिटी को चेक कर लेते हैं। I'm fading innocent, a feeling discontent. I'm finally facing it all, fearless. ओके गाइस, तो आप अगर पर्सनली मुझे पूछो तो इसका वीडियो और ऑडियो क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है। तो ऑब्वियसली आप पे कर रहे हो तो एप्पल आपको क्वालिटी भी वैसे दे ही देता है। और इसमें आप काफ़ी सारे ग्राफिक्स वर्क, वीडियो एडिटिंग और फोटोशॉप, इलस्ट्रेटर जैसा एप्लीकेशन बहुत ही स्मूथली चला सकते हो। सारे काम ये अच्छे से कर लेगा। ये एक वर्किंग लैपटॉप है। अगर आपको जस्ट नॉर्मल ऑफिस लैपटॉप चाहिए तो आप मैकबुक एयर को भी चूज़ कर सकते हो। और अगर स्पेशली गेमिंग के लिए ये लैपटॉप चाहिए तो आई डोंट थिंक सो ये एक अच्छी चॉइस है। गेमिंग के लिए तो ज़्यादातर विंडोज़ लैपटॉप ही बेहतर होते हैं। सो थैंक यू गाइस, थैंक्स फॉर वॉचिंग, सब्सक्राइब माई चैनल एंड लाइक दिस वीडियो। थैंक यू।